Hello, everyone. A very good evening, everybody. I'm Sayukta from Bladder Wellness Team. I'm sure all of you must be keeping good health. Today, we are going to discuss a very important topic, BPH, benign prostatic hyperplasia. BPH, also called prostate gland enlargement, is a very common condition as men gets older. An enlarged prostate gland can cause uncomfortable urinary symptoms such as blocking the flow of urine out of the bladder. It can also cause bladder, urinary tract, or kidney problems. BPH overall affects the quality of life. Approximately one-third of men older than 50 years worldwide, approximately 30 million men, have symptoms related to BPH. To throw more light on the subject and guide us on what's right for diagnosis and treatment of BPH, today we have with us renowned urologist, Dr. Saqib Shahab, urologist, andrologist, laparoscopic, and renal transplant surgeon in Patna. Dr. Saqib has rich experience in the field of urology, so one of the best urologists in Patna, and carries out the treatments with utmost precision and efficiency, ensuring that patients' health is in safe hands. A very warm welcome to you, Dr. Saqib. Thank you so much. A very warm welcome to a very good evening to all your viewers also. It's a privilege to have you with us, Doctor, for this session. And today we are talking about a very important topic, because BPH is something, as I have already restated, very common in men, especially after a certain age. So today we are going to talk about BPH. But before that, I'll start with, what is prostate, Doctor? BPH is a very common problem, actually. So first we need to understand what prostate is. Prostate is a gland that exists in every male, and it increases as the male ages. So after 50 years of age, it tends to increase in size. And sometimes what happens is that it increases in size so much that it tends to cause certain symptoms, predominantly by obstructing the urinary urethra. Actually, urethra is supposed to be the outlet through which the urine from the bladder goes out. So it surrounds the posterior urethra, actually. So this gland, when it increases in size, it tends to obstruct that pipe, and most of the symptoms arise due to that only. Okay. So now when we know what prostate is, Doctor, I think now we would like to understand, what is BPH? See, BPH, as the name suggests, is benign prostatic hyperplasia. This is ages, the prostate tends to increase in size. The prostate usually has two components to it. There's a stromal component and there's an epithelial component. This is more microscopic, but just to give you a very brief overview. So when these things tend to increase in size, with aging, these glands tend to increase in size. And when they increase in size, they tend to obstruct the posterior urethra and all the symptoms tend to arise. So it's usually a benign disease. It occurs in almost every male after 50 years of age. Some patients are symptomatic. Some don't develop symptoms because of this. The more serious part of this is a prostatic malignancy, when these benign tissue turn into malignant, which is more popularly known as cancer in layman term. So that is one of the major problems. Right. And we would like to discuss all of it throughout this session. But as you said, sometimes symptoms are there for BPH. Sometimes it's asymptomatic. No symptoms are there. But it is very common, as you said, almost every man after a certain age, which is 50, do have complications related with prostate. And many a times it's BPH. We would like to talk about the symptoms, Doctor. What are the symptoms associated with BPH? The symptoms, usually the patients and elderly males, they come to us with predominant symptoms of poor flow. They say that ki mere peshab ki dhar pehle ki tarah nahi aa rahi hai, patli aa rahi hai. So poor flow is one of the more common symptoms. Interrupted stream, that means peshab ruk ruk ke aa raha hai. They keep complaining ki mera peshab theek se nahi ho raha, ruk ruk ke aa raha hai. So interrupted stream is one of them. Then the other thing is that they have to strain for passing urine. They say that when we strain, that's when we tend to have some improved flow. So straining is one of the more common symptoms. These are mostly the obstructive part of it. The other symptoms which are more because of storage related issues are frequency. That means they complain of increased frequency. They say that
दिन में मुझे बहुत बार पेशाब करने जाना पड़ रहा है, have to go for urination multiple times, you know, more than 8 times, 8 to 10 times in a day. The second symptom is nocturia, that they have to get up in the at night, which is very distressful. ये बोलते हैं कि they tend to say that we cannot sleep, हमें नींद नहीं आ रही है, हमें बार बार उठना पड़ रहा है. So that's a very distressful symptom because that compromises their quality of life also. And some patients tend to have urgency. Urgency means they'll complain that when they feel like passing urine, the desire to pass urine is so severe that they cannot control it and they have to rush to the toilet. And in case if they don't rush to the toilet, at times there's leakage of urine also. So this is basically an urgency, urgent incontinence. So the symptom that patient comes up with, they say ki peshab bahut tez lag raha hai, peshab rukne mein dikkat ho rahi hai. जैसे ही पेशाब लगता है हमें जल्दी बाथरूम की तरफ जाना पड़ता है, कई बारी जाते जाते पेशाब लीक कर जाता है. So these are the kind of symptoms that patients predominantly present to us with. Right. And as you said, frequency, urgency, you know, nocturia. Now, these are so common after a certain age. And many a times, बहुत बार ऐसा होता है कि ये symptoms होते हैं, लेकिन हम आमतौर पर ignore करते हैं. और कई लोग तो इसे age के साथ associate कर लेते हैं कि अब मेरी age हो रही है तो ये problems तो होगी ही. या फिर मैं diabetic हूँ तो, you know, रात में उठना, वॉशरूम जाना, ये तो बहुत कॉमन है. और ऐसे में कभी समझ ही नहीं पाते कि प्रॉब्लम दरअसल एज से रिलेटेड नहीं या सिर्फ डायबिटीज से रिलेटेड नहीं, वो बीपीएच भी हो सकती है. तो ऐसे में अगर इसे हम इग्नोर करते रहे डॉक्टर, तो क्या कुछ कॉम्प्लिकेशंस बढ़ सकते हैं? देखिए, होता ये है कि आपने बिल्कुल सही कहा कि जितने भी हमारे मरीज आते हैं वो एल्डरली होते हैं, वृद्ध होते हैं. उस कारण से उनको अलग अलग तरह की बीमारियां होती है, जैसे हाइपरटेंशन और डायबिटीज. तो मैक्सिमम जो मरीज होते हैं वो ये सारी परेशानियों को अपने डायबिटीज के ऊपर एट्रीब्यूट कर देते हैं. बोलते हैं कि शायद मुझे डायबिटीज इस वजह से बार बार पेशाब आ रहा है. एक्चुअली पेशाब की जो ग्रंथि होती है, जो ब्लैडर जिसे कहते हैं, उसके नीचे ये होता है और उसके ऊपर यूरेटर्स होते हैं और किडनी होती है. तो बेसिकली जो प्रीडोमिनेंट ऑर्गन है वो किडनी है, उसे पाइप आ रहा है जो कि ब्लैडर में खुल रहा है. So, अगर ब्लैडर आउटफ्लो ऑब्स्ट्रक्शन होता है तो ये बैक प्रेशर की वजह से किडनी में डैमेज हो सकता है. तो इसलिए इसको अगर हम इग्नोर करेंगे तो वन ऑफ द मेजर थिंग्स दैट कैन हैपन, जो एक बड़ी चीज हो सकती है, वो ये कि हमारे किडनी खराब होने का डर होता है, जो कि एक सही चीज नहीं है. किसी को, मतलब जैसे लोगों को मल्टीपल कोमॉर्बिडिटीज होती है, डायबिटीज होता है, बीपी होता है, बीपी की शिकायत होती है, उसके साथ साथ वैसे ही उनके किडनी रिस्क पे रहता है. अगर हम इस आउटफ्लो ऑब्स्ट्रक्शन को इग्नोर कर देंगे तो रिस्क और बढ़ जाता है. दूसरा ये होता है कि हमारा ब्लैडर खराब होने की संभावना हो जाती है. अगर हम वक्त पे उसके इलाज करा लेते हैं तो इलाज से हमें फायदा ज्यादा होता है, लेकिन अगर हम उसमें विलंब कर देते हैं तो होता ये है कि हमारा ब्लैडर हाइपरट्रोफीड हो जाता है. और एक बार ब्लैडर हाइपरट्रोफीड हो जाता है तो उसकी वजह से जो अर्जेंसी होती है, मतलब जो बार बार पेशाब लगना होता है, और मतलब ट्रीटमेंट के बाद भी ये सब चीजें ना पूरी तरह ठीक नहीं हो पाती, जो स्टोरेज सिम्टम्स होते हैं वो पूरी तरह ठीक नहीं हो पाते. तीसरी चीज होती है, कई बार पेशेंट्स का ब्लैडर इतना खराब हो जाता है कि उसमें डायबिटिकुलर सर्कुलेशन ऐसी चीजें बन जाती हैं, पत्थर बनने का डर रहता है, यूरिनरी इन्फेक्शन होने का डर रहता है. तो इससे पेशेंट को फीवर और अन्य तरह की परेशानियां भी होती हैं, पेशाब में खून आना की संभावना भी बढ़ जाती है, जिससे पेशेंट को कई बार लगता है कि कोई और बड़ा कारण तो नहीं है जिसकी वजह से खून आ रहा है. तो इसलिए मुझे लगता है इसका वक्त पे स्क्रीनिंग कराना, इसका टेस्ट कराना, इसका इलाज करना इसलिए जरूरी है बिकॉज उससे आप अपने ब्लैडर को बचा रहे हैं, अपनी किडनी को बचा रहे हैं, इन्फेक्शन की संभावना कम कर रहे हैं, स्टोन बनने की संभावना कम कर रहे हैं, ब्लैडर में डायबिटिकुलर और अन्य तरह की परेशानियां बनने की संभावना कम कर रहे हैं. बिल्कुल. तो इसीलिए बहुत जरूरी है कि हम सतर्क रहें, ये सिम्टम्स हैं तो डॉक्टर से जरूर संपर्क करें. लेकिन डॉक्टर, आपने जैसा कि बताया, कई बार असिम्प्टोमेटिक भी होता है, देयर आर नो सिम्टम्स बट द प्रॉब्लम स्टिल persists, it still exists. Now, in that case, what a person should do? क्योंकि आपने पहले बताया कि एक उम्र के बाद, 50 साल के बाद आमतौर पर हर पुरुष को ये दिक्कत होती है. तो क्या एक annual screening या regular checkup एक age के बाद कराना जरूरी है ताकि symptoms न भी हो तो भी हमें पता चल सके? जी बिल्कुल. Actually, इसमें मैं एक correction करना चाहूँगा. Asymptomatic से ज़्यादा perception of asymptomatism. मतलब कहने का मतलब है कि पेशेंट को सिम्टम है लेकिन वो परसीव करता है कि उसे सिम्टम नहीं, उसे लगता है कि नहीं मैं ठीक है, मैं चला लूंगा, तो वो उससे एडजस्ट कर लेता है अपनी लाइफ को, तो उसको लगता है कि सिम्टम नहीं है. कराना इसलिए जरूरी है बिकॉज मैंने जैसे बताया कि ये ग्रंथि है जो कि सारे पुरुषों में होती है, एक आयु के बाद ये बढ़ती है,
तो हमें बस ये देखना होता है कि ये इतना ऑब्स्ट्रक्शन तो नहीं कॉज कर रहा है कि आपके ब्लैडर पे या किडनी पे असर नहीं पड़ रहा, तो इस चीज के लिए हमें पता करना जरूरी होता है। दूसरी चीज यही है कि एक अपॉर्चुनिस्टिक स्क्रीन, हम पेशेंट देख लेते हैं क्योंकि एक एज के बाद उसकी पीएसए की मात्रा भी बढ़ती रहती है और पीएसए से हमें एक अंदाजा मिलता है कि पेशेंट को कोई प्रोस्टेट में ये बेनाइन ही डिजीज है, मतलब कैंसर मामूली चीज है या कोई कैंसर संबंधी चीज है कि नहीं है। बिकॉज जो सिम्टम्स होते हैं, जो सिम्टोमेटोलॉजी होती है बेनाइन प्रोस्टेटिक हाइपरप्लेजिया की, हाइपरट्रॉफी की और प्रोस्टेट कैंसर की, लगभग सेम होती है, सिम्टम में ज्यादा फर्क नहीं होता उन दोनों। तो इसलिए ये एक और भी एक हमें मौका मिलता है कि हम उसी बहाने हम ये भी देख लें कि उनका पीएसए नॉर्मल है और कोई परेशानी तो नहीं है, कोई ऐसी चीज जो हम अर्ली स्टेज पे पकड़ सकते हैं वो हमें पकड़ने का मौका। बिल्कुल, तो जैसा कि आपने कहा कि प्रोस्टेट में जो भी दिक्कत है वो या तो बेनाइन हो सकती है या फिर नॉन बेनाइन, या जैसे हम बहुत आम भाषा में कैंसरस कहते हैं वो हो सकती है, तो ये भी रूल आउट हो जाता है कि जब आप एक रेगुलर चेकअप के लिए जाते हैं और पीएसए टेस्ट कराते हैं तो ये रूल आउट हो जाता है कि वो मेलिग्नेंसी तो उसमें नहीं है या वो कैंसरस तो नहीं है, बहुत आम भाषा में अगर हम बात करें। उस पर भी हम आगे बात करेंगे, लेकिन चूंकि अभी हम बीपीएच पर बात कर रहे हैं, डॉक्टर व्हाट आर द ट्रीटमेंट ऑप्शंस अवेलेबल फॉर बीपीएच? द बेस्ट पार्ट इज आजकल इसका ट्रीटमेंट बहुत आधुनिक हो चुका है और मरीज को बहुत अच्छा ट्रीटमेंट और मतलब उसकी जो कॉम्प्लिकेशंस बहुत कम हो चुके हैं। क्योंकि इसमें सर्जरी ही एक इलाज है, ऐसा नहीं है। इसका पहला जो मुख्य इलाज होता है वो मेडिकल ही होता है। एक्चुअली जो भी मरीज हमारे पास आता है, हम उनके सिम्टम स्कोर एक बनाते हैं जिसको आईपीएसएस स्कोर कहते हैं। उसमें ये सारी सिम्टोमेटोलॉजी तो होती ही है, प्लस उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ स्कोरिंग भी करते हैं देखने के लिए कि आखिर इन सारी परेशानी की वजह से उनको उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ पे कितना असर पड़ रहा है। उसके बाद हम एक माइल्ड मॉडरेट और सीवियर बीपीएच सिम्टोमेटोलॉजी के बेस पे हम इनको डाल देते हैं और हम ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं। तो ट्रीटमेंट मेडिकल होता है, अल्फा ब्लॉकर्स होते हैं, जो अन्य तरह के अल्फा ब्लॉकर्स आए हुए हैं आजकल, जैसे टैम्सुलोसिन हो गया, सिलोडोसिन हो गया, एल्फेजोसिन हो गया, बहुत सारे हैं। सब अलग अलग स्थिति में अलग अलग कंडीशंस होते हैं जब हम अलग तरह के अल्फा ब्लॉकर्स यूज करते हैं। ये अल्फा ब्लॉकर्स बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव होते हैं ब्लैडर नेक को रिलैक्स करने में, क्योंकि जहां पर ये प्रोस्टेट होता है वहां पर ये अल्फा 1A रिसेप्टर्स बहुत ज्यादा होते हैं। जब हम ये अल्फा 1A ब्लॉकर्स देते हैं जो कि बहुत स्पेसिफिक होते हैं, मतलब अल्फा 1 हमारे ब्लड वेसल्स में भी होता है, लेकिन आज की डेट में हमने इस तरह की दवा आ गई है जो अल्फा 1 नहीं अल्फा 1A पे काम करती है, जो कि बहुत स्पेसिफिक होता है। जैसे बीपी वगैरह कम होने के चांसेस, पोस्टल हाइपोटेंशन होने के चांसेस बहुत कम होते हैं। बहुत सारे मोर देन 50% पेशेंट्स टेंड टू इंप्रूव विद दिस, इससे इनकी जो परेशानी होती है ठीक हो जाती है। ऐसी स्थिति में हम सिर्फ दवाओं पे उनको रखते हैं, लंबे समय तक दवा चलती है। उसके साथ साथ कई बार प्रोस्टेट ग्रंथि अगर बहुत बड़ी होती है तो हमें उसको छोटा करने के लिए हमें ड्यूटास्ट्राइड या फिनास्ट्राइड ऐसी दवा होती है जो कि दिया जाता है, जिससे ना ग्रंथि छोटी हो जाती है, जिसको टेस्टोस्टेरोन को डाइहाइड्रोटेस्टोस्टेरोन में बनने में रोकता है, वो एंजाइम को रोक देता है। तो ये दोनों चीजें कॉम्बिनेशन यूजुअली हम देते हैं या इंडिविजुअली इनको देते हैं। अगर पेशेंट को ओवर एक्टिव ब्लैडर के सिम्टम्स भी हो रहे हैं तो उसके लिए भी एंटीकोलिनर्जिक्स होते हैं, वो देना पड़ता है तो वो भी देना पड़ता है। यदि मरीजों को इन सारी ट्रीटमेंट के बावजूद भी उनका सिम्टम इम्प्रूव नहीं होता है या कुछ कारण होते हैं, बार बार उनको यूरिनरी इन्फेक्शन हो रहा है, पत्थर बन रहे हैं, उनका किडनी खराब हो रहा है या पेशाब रुक जा रहा है, ऐसी स्थिति में फिर हमें ऑपरेशन करना पड़ता है। ऑपरेशन के अलग अलग तरह के मोडालिटीज हैं जो कि हम डिस्कस कर सकते हैं। बिल्कुल, चूंकि आपने ऑपरेशन का जिक्र किया है और बहुत आम एक सवाल भी लोगों के मन में होता है कि ऑपरेशन होता है, क्या होता है, तो कितना बड़ा, किस स्केल का रहता है, ओपन होता है या एंडोस्कोपिक हो सकता है, तो इन तमाम सवालों के जवाब भी हम आपसे डॉक्टर चाहेंगे। जी एक्चुअली आज वही मैंने जैसे बताया कि बहुत आधुनिक हो गया, दवा आधुनिक हो गई है कि पहले अल्फा 1 रिसेप्टर्स होते थे, अब अल्फा 1A आ गए हैं जो कि मतलब आपका जो साइड इफेक्ट प्रोफाइल उसको बहुत रिड्यूस कर दिया उन्होंने। वैसे ही सर्जरी भी बहुत मॉडर्नाइज हो गई, बहुत आधुनिक हो गई है एक्चुअली। उसमें पहले हम चीरा मार के ऑपरेशन करते थे, मतलब ओपन सर्जरी जैसे कहते हैं, अब लेकिन हार्डली कभी जरूरत पड़ती है चीरा मारने की। एंडोस्कोपिकली हमारे पास अलग अलग तरह की मॉडालिटीज है, मोनोपोलर टीआरपी होता है, बाइपोलर टीआरपी होता है, लेजर सर्जरीज होते हैं जिसमें हम इन्यूक्लिएट कर देते हैं पूरे प्रोस्टेट को, जो कि ओपन सर्जरी के समान ही होता है। और उसमें क्योंकि एंडोस्कोपिक भी कर रहे हैं तो पेशेंट का जो रिकवरी रेट होता है बहुत जल्दी होता है, पेशेंट के कॉम्प्लिकेशंस बहुत कम हो जाते हैं। तो अगर छोटा ग्लैंड है
और पेशेंट इज नॉट वेरी अफोर्डिंग, बहुत ज्यादा वो नहीं होता है, तो हम मोनोपोलर टीआरपी के लिए जाते हैं. थोड़ा बड़ा ग्लैंड होता है तो बाइपोलर टीआरपी के लिए जाते हैं. अगर मान लीजिए बहुत बड़ा है और इन दोनों में से कुछ भी संभव नहीं है और पेशेंट लेजर की सर्जरी कराना चाहता है, तो थुलमियम लेजर और हॉर्नियम लेजर आए हुए हैं जिससे हम इन्यूक्लेट कर देते हैं पूरे ग्लैंड को, और हम जिस तरह से ओपन सर्जरी होती है पूरा हम उसे रेप्लिकेट कर देते हैं लेजर के जरिए. जी, जैसा कि हम अभी तक की बातचीत में ये समझ चुके हैं कि एक एज से रिलेटेड ये कॉम्प्लिकेशन तो है ही, एक सर्टन एज के बाद जो है बीपीएच की प्रॉब्लम आमतौर पर देखने को मिलती है पुरुषों में. तो डॉक्टर, क्या कई बार ऐसा भी होता है, क्योंकि हो सकता है 60 साल, 70 साल, 80 साल, कई बार 90 साल की उम्र में भी लोग ये परेशानी के साथ आए, और ऑपरेशन कई बार उस एज में कोई ऑप्शन नहीं होता, कोई विकल्प नहीं होता. तो जो एल्डरली पेशेंट्स होते हैं, या एज अगर एक बहुत बड़ा फैक्टर हो, तो वहां पर किस तरह से आप ट्रीटमेंट करना प्रेफर करते हैं? देखिए, दो कॉम्प्लिकेशंस तो होते हैं एल्डरली पेशेंट्स में, कोमॉर्बिडिटीज बहुत सारे होते हैं. वैसे ही उसमें मतलब सर्जरी करने में ऑब्वियसली डिफिकल्टी होती है हाई रिस्क, लेकिन आजकल जब से लेजर सर्जरीज आए हैं जैसे केटीपी लेजर हो गया, हॉर्नियम लेजर हो गया, थुलमियम लेजर हो गया, सर्जरी इज पॉसिबल इन ऑलमोस्ट एवरी पेशेंट, ऑलमोस्ट लगभग सारे पेशेंट्स में पॉसिबल रहता है. बहुत सारे और मैकेनिज्म्स हैं जैसे कि हम स्टेंट डाल देते हैं, यूरोलिफ्ट है, ये सारी चीजें हैं जो कि अपकमिंग है, जो कि मतलब जो पेशेंट सर्जरी के लिए अच्छे नहीं रहते हैं, मतलब सर्जरी के लिए फिट नहीं है, तो उसमें हम यूरोलिफ्ट वगैरह कर सकते हैं. एक नया टेक्नोलॉजी आया है जिससे हम कुछ स्ट्रिंग्स फायर करते हैं, पेट स्ट्रिंग्स होते हैं वो फायर कर देते हैं जिससे ना प्रोस्टेट को हम उस प्रोस्टेट की उर्वरता को खोल सकते हैं. ये सारी चीजें हैं, विदेशों में तो यूज करने लगे हैं. स्टेंट लोगों ने ट्राई किया था पहले, लेकिन स्टेंट से बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस देखे गए, तो इसलिए बहुत लोग उसे प्रेफर नहीं करते हैं. मेरे कहने का अर्थ ये है कि आज के युग में आधुनिक सारे चीजें होने के साथ हम 99% पेशेंट्स में सर्जरी कर सकते हैं. अंटिल अनलेस पेशेंट मॉरीबंड हो और वो सर्जरी करा ही ना सकता, तो वैसे स्थिति में हम ऐसे छोटे मोटे प्रोसीजर्स कर सकते हैं अगर हम उसे कैथेटर फ्री रखना. ओके, आगे हम बीपीएच के साथ साथ प्रोस्टेट कैंसर पर भी बात करेंगे, पीएसए टेस्ट जो आपने सजेस्ट किया था उस पर भी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ व्यूअर्स हमारे साथ हैं, सो आई एम टेकिंग देयर क्वेश्चंस एज वेल. अमन शर्मा इज हियर आस्किंग, आई हैव बीपीएच एंड माय यूरोलॉजिस्ट वांट्स टू परफॉर्म टीयूआरपी टर्प सर्जरी, इज इट वर्थ टेकिंग द रिस्क ऑफ एडवर्स इफेक्ट्स? डेफिनेटली द एडवर्स इफेक्ट ऑफ डूइंग the adverse effect of not treating prostate is worse. TURP is a very safe surgery. It does have a few complications, but the safety profile, if you take the risk benefit ratio, the benefit is far far more than the risk actually. So I would advise ki if you warrant a surgery for prostate, then definitely TURP is a very very effective surgery. You should go ahead with it at the earliest. Okay. We also have Hemant Kumar with us asking, what are the major causes of BPH? That's a good question actually. I'll just answer it Hindi again because हमारे सारे viewers ज़्यादा हिंदी में हुआ है. देखिए, मैंने जैसे बताया कि ना, there are no कोई ऐसे cause नहीं होता है. ये ग्रंथि होती है जो कि हर पुरुष में होती है और ये बढ़ती रहती है समय के साथ. कुछ लोगों में ज्यादा बढ़ जाती है, ज्यादा बड़े होने के बावजूद उनको symptoms कम होते हैं. कुछ लोगों में छोटी होती है लेकिन उन्हें symptoms ज्यादा होते हैं. तो ऐसा as such कोई पिन पॉइंट करने की कोई रीजन नहीं होता कि हाँ यही कारण है, अगर आप ये करेंगे तो आपको प्रोस्टेट नहीं बढ़ेगा, ऐसा कुछ नहीं. मल्टी फैक्टोरियल होते हैं, मोस्ट ऑफ देम हमारे कंट्रोल के बियॉन्ड होते हैं. तो इसमें बेसिकली बस ये है कि वी हैव टू आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम जल्दी और किसी भी यूरोलॉजिस्ट से मिल लेना होता है. अगर छोटा है तो मेडिकल मैनेजमेंट मतलब दवाओं से ही बहुत बारी ठीक हो जाता है, तो हमें सर्जरी की जरूरत नहीं पड़ती और दवाओं से साइड इफेक्ट बहुत कम रहता है. तो आई थिंक इट्स प्रीटी गुड इनफ एक्चुअली, तो लोगों को प्रॉब्लम नहीं रहती है. बिल्कुल, ज्यादा समझने की यही जरूरत है कि एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम है, आमतौर पर सभी पुरुषों में होती है, इसलिए बहुत जरूरी है एक तो इसके सिम्टम्स को इग्नोर ना करे, उसके साथ जीना ना सीख ले ये सोचकर कि ये तो एज के साथ या जो दूसरी कॉम्प्लिकेशंस है उनके साथ ये तो होना ही है. आप एक अच्छी लाइफ जरूर डिजर्व करते हैं, तो प्लीज अपने डॉक्टर के पास जाइए. जरूरी नहीं है हर बार ऑपरेशन ही कोई विकल्प हो या ऑपरेशन बहुत कॉम्प्लिकेटेड ही हो, बहुत आसान अब चीजें हो गई हैं, तो अपने डॉक्टर से जरूर सलाह ले, ये बहुत जरूरी है. वी आल्सो हैव अयन देवदास आस्किंग, अयन इज आस्किंग, व्हाट इज द मोस्ट इफेक्टिव ट्रीटमेंट फॉर बीपीएच, माय कजन इज सफरिंग फ्रॉम इट. डॉक्टर, सी एज आई टोल्ड, वी स्टार्ट विद मेडिकल मैनेजमेंट. व्हेन द पेशेंट कम्स टू अस, वी विल स्टार्ट विद मेडिकेशंस. देयर आर वेरियस टाइप ऑफ अल्फा 1A
blockers. And depending on the age of the patient and the symptomatology and the comorbidities, we decide which one we need to give. And we start with that. If the gland is very large, then we need to start on a deuterostride or a finasteride kind of a thing. So a combination of these drugs are usually given, and usually medical management suffices. If in spite of the medical management, you don't improve, then I think you should not hesitate and just go ahead with the surgery. Definitely. And Arjun Dubey is saying, how can my brother reduce the size of his prostate without surgery? I think it's a similar question. Yeah. Would you like to answer it separately? Yeah, well, actually, it's the same thing. Basically, I told you that there are 5 alpha reductase inhibitors, which are deuterostride or finasteride. What do they do? They stop testosterone from dihydrotestosterone, which is a fuel for the prostate. जब हम फ्यूल को कट डाउन कर देते हैं तो प्रोस्टेट का साइज रिड्यूस हो जाता है बट प्रोस्टेट का साइज सिर्फ रिड्यूस करने से प्रॉब्लम सॉर्ट आउट नहीं होती है वी हैव टू आल्सो एक्ट ऑन दोस रिसेप्टर्स ताकि पेशेंट के सिम्टम्स इंप्रूव कर सके ओके द आईडिया इज नॉट टू रिड्यूस द प्रोस्टेट साइज द आईडिया इज टू इंप्रूव द सिम्टम्स प्रोटेक्ट द ब्लैडर प्रोटेक्ट द किडनी एंड टू आइडेंटिफाई द पेशेंट हैज अ प्रोस्टेट कैंसर Exactly. We all have all the right to have a very good way of living. So we all deserve a happy living. And for us, doctors are there. We just need to go and approach them. In between, we have Harpreet Singh with us. Harpreet is asking, can be BPH in young people? Kya young logo mein bhi BPH ho sakta hai? Slightly unlikely, but most of the young patients may high bladder neck ho jata hai kai bari unka jo bladder neck rehta hai high rehta hai uski wajah se inhe ye sare symptoms hoti hai jo maine aapko shuru mein bataya tha jise hum ek group of symptoms jise LUTS kehte hain LUTS lower urinary tract symptoms kehte hain to wo LUTS ke symptoms unme bhi ho sakte hain unme bladder neck high rehta hai to hum unme bhi ye alpha 1 receptor inhibitors dena padta hai kai bari BPH as such nahi hota hai lekin ha high bladder neck aur aisi cheeze ho sakti hai जी अहाना हमारे साथ हैं पूछ रही हैं हाउ डू वी कीप आवर प्रोस्टेट ग्लैंड इन गुड हेल्थ दैट्स अ नाइस दिस थिंग जस्ट ड्रिंक लॉट ऑफ वाटर डोंट सप्रेस द अर्ज ऑफ मैच्युरेशन ईट हेल्दी ईट लॉट ऑफ फ्रूट्स लॉट ऑफ वेजिटेबल्स अवॉइड हाई फैट डाइट बिकॉज़ यू नो दोस थिंग्स आर दे प्रीडिस्पोज टू कॉजिंग प्रोस्टेट मैलिग्नेंसी एंड ऑल एज फार एज बीपीएच इज कंसर्न आई थिंक यू कैन नॉट अवॉइड इट बिकॉज This is something which happens in everybody, but yes, as far as prostate cancer is concerned, there are a lot of things. If you take dietary precautions, avoid alcohol, avoid smoking and all those things, then definitely it tends to improve your prostate. मुझे ये बड़ा अच्छा लग रहा है देखकर कि हमारे जो व्यूअर्स हैं वो सिर्फ अपनी प्रॉब्लम लेकर नहीं आ रहे हैं वो अपने भाई के अपने कजन हस्बैंड सबकी प्रॉब्लम्स लेकर आ रहे हैं जिनको भी प्रोस्टेट से रिलेटेड दिक्कत है आई थिंक ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है क्योंकि जो सिम्टम्स होते हैं वो हो सकता है जो पेशेंट है जो सफर कर रहा है वो एक बार उनको इग्नोर करने की कोशिश भी करे लेकिन अगर हमारे घर में कोई मेम्बर है और वो बार बार वॉशरूम यूज कर रहे हैं रात को बार बार उनको उठना पड़ रहा है तो हम भी एक एक्टिव मेंबर का रोल प्ले कर सकते हैं हम भी उन्हें कन्विंस कर सकते हैं कि आप एक अच्छी लाइफ डिजर्व करते हैं सो प्लीज गो एंड यू नो लेट्स गो एंड सी अ डॉक्टर व्हाट डू यू से डॉक्टर डेफिनेटली बिकॉज़ जैसे मैंने बताया कि जितने भी मरीज होते हैं अक्सर ये वृद्ध होते हैं उनको बहुत सारी कोमॉर्बिडिटीज होती हैं बहुत सारी और परेशानियां होती हैं बहुत से लोग ठीक से चल भी नहीं पाते हैं ऐसी स्थिति में जो उनके घर वाले होते हैं जो उनके नियर एंड डियर वंस होते हैं बच्चे होते हैं या उनके और फैमिली मेंबर्स होते हैं वो बहुत एक्टिव रोल प्ले करते हैं उनके मतलब मान लीजिए उन्हें मेडिकल मैनेजमेंट देना उसमें भी और अगर सर्जरी वगैरह करानी पड़ती तो उसके लिए भी वो बहुत एक्टिव रोल प्ले करते हैं हमारे साथ अमित त्रिपाठी हैं पूछ रहे हैं सर हाउ पेशेंट्स डिफरेंशिएट बिटवीन ओएबी ओवर एक्टिव ब्लैडर एंड बीपीएच बीपीएच पर से कैन लीड टू ओवर एक्टिव ब्लैडर एंड पेशेंट्स मे present with symptoms of overactive bladder predominantly. So, agar aapko storage symptoms zyada ho rahe hain, just like frequency, bar bar peshab jana, urgency, urgent continence, aisi cheeze zyada ho rahi hain, to aap keh sakte hain ki aapka na jo bladder hai thoda overactive ho chuka hai. So, it could be either way, it could be an overactive bladder isolated or it could be BPH leading to an overactive bladder. Right. डॉक्टर बीपीएच पर हमने काफी बात की है हम प्रोस्टेट कैंसर पर भी बात करना चाहेंगे और एक पीएसए टेस्ट जिसका आपने जिक्र किया था वो क्या है उससे क्या कुछ पता चलता है कैसे कराने ये पीएसए टेस्ट एक बहुत ही साधारण टेस्ट होता है और हम अक्सर क्या करते हैं जो भी बीपीएच के मरीज आते हैं उसमें हम करने की कोशिश कर लेते हैं कि
उसको हम अपॉर्चुनिस्टिक स्क्रीनिंग की तरह मानते हैं कि पेशेंट हमारे पास आए है और सिम्टम्स लेके LUTS के सिम्टम्स जो मैंने बताया लोअर यूरिन ट्रैक सिम्टम्स के साथ आया है, तो हम एक PSA कर लेते हैं ताकि हमें एक अंदाजा भी मिल जाता है कि उनका PSA किस रेंज में। तो अगर 4 के अंदर है यूजुअली इट्स नॉर्मल, एज के साथ PSA के वैल्यूज अलग अलग है लेकिन मोटा मोटी 4 के अंदर है तो अच्छा है, 4 से 10 है तो थोड़ा सस्पिशियस रहता है, 10 के ऊपर है तो बहुत ही ज्यादा सस्पिशियस ऑफ मैलिग्नेंसी रहता है। तो जब भी ऐसी चीजें होती है तो फिर वी ट्राई टू रीइवैल्यूएट द पेशेंट एंड ट्राई एंड फाइंड आउट इफ द पेशेंट एक्चुअली सफरिंग फ्रॉम प्रोस्टेट कैंसर। राइट, सोनू हमारे साथ जुड़े हैं, हमारे व्यूअर हैं, वो पूछ रहे हैं इज वॉकिंग गुड फॉर एनलार्ज्ड प्रोस्टेट। वॉकिंग इज गुड फॉर एवरीथिंग। And with that, I would like to add, Doctor, how important is leading a good lifestyle, a healthy lifestyle rather, in control? मैंने आपको बताया ना कि BPH is probably multifactorial and certain factors ऐसे हैं जो हम avoid नहीं कर सकते, but prostate cancer में हमारे खान पान से और हमारे क्या कहते हैं जो daily activities है ना उससे बहुत फर्क पड़ता है। If we lead a healthy life, if we exercise daily, if we cut down on carbs and fat, and it take a lot of vegetables and fruits, so isse hum we can obviously prevent prostate cancer. In fact, bahut sare studies hue hain, select trial hua hai aur bhi bahut sare trial hue hain jisme selenium, vitamin E in sab cheezon ka role dekhne ki koshish kar rahe hain ki wo kitna matlab hame prevent kar sakte hain matlab prostate cancer se aur bhi bahut sare cheezon se, matlab this is one of those active things that is going on actually. Right, aur agar prostate cancer pata chalta hai to kis tarah se uska ilaaj possible hai? Ye aapne bahut acha sawal pucha. नॉर्मली क्या होता है कि कैंसर का नाम सुनते ही लोग भयभीत हो जाते हैं, लोग सोचते हैं कि अब मेरा जीवन समाप्त हो गया है, इसके बाद अब मेरे जीवन में कुछ नहीं रहा, लेकिन ऐसा नहीं है। प्रोस्टेट कैंसर एक स्लो ग्रोइंग कैंसर है और इसका इलाज संभव है, पूर्ण रूप से संभव है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि प्रोस्टेट कैंसर की स्टेजिंग जरूरी होती है। तो स्टेजिंग करने के लिए अलग अलग तरह की मोडालिटीज होती हैं, पहले हम लोग CT वगैरह करते थे, बोन स्कैन करते थे, अब MP MRI, PSMA, पेट स्कैन, ऐसी और भी आधुनिक चीजें आ चुकी हैं, इन सारी चीजों से हम स्टेज करते हैं और एक बायोप्सी करके देखते हैं जिससे हमें उनकी ग्रेडिंग भी पता चलती है। इन दोनों चीजों को मिला के फिर हम प्लान करते हैं और उनके लाइफ एक्सपेक्टेंसी और एक मतलब जो उनका क्रोनोफ्स्की स्केल ECG स्केल हम मानते हैं जिससे परफॉर्मेंस स्केल कहते हैं, मतलब पेशेंट कितना फिट है, बेसिकली कितना फिटनेस है उनके, उसकी फिटनेस, उसका क्या कहते हैं लाइफ एक्सपेक्टेंसी और उसका स्टेज और ग्रेड देखने के बाद हम डिसाइड कर सकते हैं कि हमें इसके अंदर एग्रेसिवली ऑपरेटिव सर्जरी करना है या हमें बस इनको मेडिसिन देना है। तो ये एक बहुत कॉम्प्लेक्स टॉपिक है लेकिन जस्ट इन अ लेमन टर्म मैं आपको ये समझाना चाहता हूँ कि ये एक स्लो ग्रोइंग कैंसर है एंड द ट्रीटमेंट इज पॉसिबल एट अर्ली स्टेजेस, अर्ली स्टेज में ट्रीटमेंट इसका संभव है और उसके लिए आपको, लेकिन ऐसा नहीं है कि बहुत सारे प्राइमरी फिजिशियंस मैं देखता हूँ कि वो बस कुछ मेडिसिन प्रिस्क्राइब कर देते हैं और आई थिंक दैट इज नॉट द वे, वी नीड टू इवैल्यूएट इट प्रॉपर्ली, वी नीड टू स्टेज एंड ग्रेड इट प्रॉपर्ली, वी नीड टू सी लाइफ एक्सपेक्टेंसी ऑफ द पेशेंट, द परफॉर्मेंस स्टेटस ऑफ द पेशेंट एंड अकॉर्डिंगली प्लान द ट्रीटमेंट। बिल्कुल, तो बहुत जरूरी है कि हम कोई भी सिम्टम इग्नोर ना करें, सिम्टम के साथ जीना ना शुरू कर दें, हम डॉक्टर को देंगे उतना हमारे लिए ही खराब होगा, हमारी ही प्रॉब्लम है वो बढ़ती जाएगी और इलाज ज्यादा मुश्किल होता जाएगा। डॉक्टर, चलते चलते हमारे व्यूअर्स को आप क्या कहना चाहेंगे, कोई टेक होम मैसेज हमारे व्यूअर्स के लिए? जैसे कि द प्रोग्राम इज अबाउट ब्लैडर वेलनेस, आई थिंक प्रोस्टेट एक ऐसी चीज है जो कि एक सामान्य बीमारी है, इसको आप इग्नोर नहीं कीजिएगा। अगर कोई भी ऐसी समस्या होती है जो प्रोस्टेट से रिलेटेड आपको जो मैंने बताया सिम्टम्स, अगर आपको कभी भी हो तो जो सबसे नजदीकी आपके यूरोलॉजिस्ट होते हैं आप उनसे जरूर कंसल्ट कीजिएगा उपचार के लिए और इसका इलाज संभव है। शुरुआत में मेडिकल मैनेजमेंट से इसका इलाज हो सकता है, तो मामूली तरीके से एक दवा खाने से आप बहुत बेहतर रह सकते हैं और यदि आपको ऑपरेशन कराने की जरूरत पड़े भी तो आप संकोच मत कीजिए, इसका ऑपरेशन बहुत आधुनिक तरीके से होता है और जो डॉक्टर्स जो मतलब जो यूरोलॉजिस्ट होंगे दे'ल टेक केयर ऑफ व्हाट नीड्स टू बी डन एंड दे'ल एक्सप्लेन यू एवरीथिंग, अच्छे से एक्सप्लेन करके ही इससे आगे बढ़ते हैं। सो डोंट वरी, डोंट थिंक दैट इट इज अ प्रॉब्लम दैट कैन नॉट बी सॉल्वड, ये ऐसा प्रॉब्लम जो सॉल्व नहीं हो सकता, ऐसा नहीं है। बिल्कुल, तो देयर इज अ सॉल्यूशन टू एवरी प्रॉब्लम और बिल्कुल ऐसा ही BPH के साथ भी है, इसका भी सॉल्यूशन है।
डॉक्टर के पास जाइए, सही समय पर सही एक्सपर्ट के पास जाइए, ये बहुत जरूरी है. थैंक यू सो वेरी मच डॉक्टर साकिब शाह फॉर योर वैल्यूएबल टाइम. सो इट हैज बीन अ वेरी इन्फॉर्मेटिव सेशन फॉर आवर व्यूअर्स. थैंक यू संगीता जी, एंड थैंक यू टू ऑल द व्यूअर्स फॉर दिस पेशेंट लिसनिंग. Thank you, and we really look forward for many more such sessions in the coming times. Thank you once again. Thank you. And viewers, thank you for an excellent participation. For more information and updates, stay connected on our FB page, Bladder Wellness. We are also available on YouTube, Twitter, and Instagram. Thank you. Good day. Goodbye to all of you.